अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल चाल है आप सबके। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, आप लोग खुश होंगे। जी तो आज मैं बनाने जा रही हूँ चने की दाल और चिकन का सालन। चने की दाल और चिकन का सालन बनाने के लिए मुझे जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो ये हैं। यहाँ मैंने ली है चने की दाल 1 पाव। इसमें मैंने अच्छे से धोकर आधा घंटा भीगने के लिए रख दिया था। और यहाँ लिया है मैंने एक लार्ज साइज़ का अनियन, प्याज, टमाटर लिया है मैंने दो मीडियम, हरी मिर्च ली है 3 अदद, आधा किलो चिकन लिया है, हरा धनिया लिया है गार्निशिंग के लिए, नमक चाहिए हमें, लाल मिर्च पाउडर चाहिए, गरम मसाला पाउडर चाहिए, लहसुन अदरक का पेस्ट चाहिए हमें, हल्दी पाउडर, काली मिर्च का पाउडर पिसा हुआ। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैं सबसे पहले दाल को बॉयल होने के लिए रख दूँगी। दाल हम अलग से बॉयल कर लेंगे, अच्छे से गला लेंगे। यहाँ मैंने पानी ले लिया था इतना कि जिसमें दाल अच्छे से गल जाए। दाल मैंने इसमें डाल दी है और मैं इसमें डालूँगी 1 टीस्पून नमक, और इसे ढक के आधे घंटे के लिए हम इसे पकाएंगे जब तक दाल गल ना जाए। और हमारी दाल को पकते हुए आधा घंटा हो चुका है और यहाँ दाल अच्छे से गल चुकी है। हमने ज़्यादा भी नहीं गलाना, इसे बस खड़ा खड़ा रखना है। और अब बनाते हैं हम सालन। यहाँ मैंने आधा कप ऑयल लिया था और उसमें मैंने जो प्याज हमने ली थी उसको चॉप करके डाल दिया था। हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारी प्याज हल्की गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। हमें इतनी ऐसी गोल्डन करनी है, इसे ज़्यादा नहीं करनी। अब मैं इसमें डालूंगी लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 टीस्पून लहसुन, 1 टीस्पून अदरक, और 2 मिनट तक हम इसे पकाएंगे। लहसुन अदरक की जो स्मेल है वो चली जाए। 2 मिनट हो चुके हैं इसे पकाते हुए हमें। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी जो हमने चिकन ली थी आधा किलो, और 2 अदद मीडियम जो टमाटर लिए थे, चॉप कर लिए थे मैंने उनको, ये बीच में डाल देंगे। और साथ ही मैं इसके डाल दूंगी सारे मसाले। नमक लिया है मैंने आधा टीस्पून, आधा टीस्पून मैंने कुटी हुई लाल मिर्च लिया और आधा टीस्पून पिसी हुई बारीक वाली लाल मिर्च ली है पिसी हुई, और 1 टीस्पून मैंने हल्दी ली है। इसे डाल के 1 गिलास पानी डाल के हम इसे पकने के लिए रख देंगे ढक के 5 से 6 मिनट के लिए। चिकन, प्याज, टमाटर अच्छे से गल जाएं। नमक मैंने आधा टीस्पून डाला है, 1 टीस्पून मैंने दाल में डाला था जब बॉईल किया था उसको। और यहाँ अब 5 मिनट हो चुके हैं पकते हुए चिकन को। पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो चुका है, हम इसे भूनेंगे अब। प्याज और टमाटर अच्छे से गल चुके हैं, चिकन भी अच्छे से गल चुकी है। हम अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे अब। और अब मैं इसमें डालूंगी आधा टीस्पून काली मिर्च पिसी हुई और आधा टीस्पून ही गरम मसाला पिसा हुआ।
अच्छे से हम इसे भून लेंगे कि चिकन की जो स्मेल है वो अच्छे से ख़त्म हो जाए। और यहाँ हमारा सालन अच्छे से भून चुका है। और अब मैं इसमें दाल डाल दूँगी जो हमने बॉईल करके रखी हुई, कुकर के पहले से गला कर कुकर के रखी हुई है, वो शामिल कर देंगे। साथ ही मैं हरी मिर्च डाल दूँगी इसमें। 3 अदद हरी मिर्च ली थी मैंने, उसको बीच में से 2 हिस्सों में कट कर लिया था। थोड़ी सी मैं भी डालूँगी और थोड़ी मैं जब दम पे इसे रखूँगी फिर डाल दूँगी। अगर आज की आपको ये मेरी वीडियो चिकन चना दाल की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और दाल हमारी अच्छे से हो चुकी है। यहाँ मैंने धनिया डाल दिया ऊपर से, और जो बाकी की हरी मिर्च थी वो डाल दी है। अब मैं इसे 2 मिनट के लिए दम पे डाल रखूँगी, इसका ऑयल अच्छे से ऊपर आ जाए। और ये हमारी मज़ेदार सी चना दाल चिकन रेडी है। आप भी ज़रूर बनाइएगा अगर आपने नहीं अभी तक बनाया है तो, और मुझे बताइएगा कि कैसा बना है। हमारा मज़ेदार सा सालन तैयार है। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, खुश रहिएगा।